हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज हम करने जा रहे हैं मैगी चैलेंज। जो हारेगा वो खाएगा ये मिर्च। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। 1 2 3। बहुत गर्म है। मिर्च खाने के लिए तैयार हो जाओ। जैसा कि आप देख चुके हैं कि मैं ये चैलेंज जीत गई हूँ और अब इनको खानी पड़ेगी ये मिर्ची। चलिए स्टार्ट हो जाइए। कोई नहीं, बस एक बाइट खा लीजिए। वाह तेज है। नहीं नहीं, रहने दो, बस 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 बस, बहुत है बहुत है। इतना पनिशमेंट काफ़ी है। और ये आज था हमारा ये मैगी चैलेंज, जिससे कि मैं जीत चुकी हूँ और ये हार गई है। तो मिलते हैं आपको एक नए चैलेंज के साथ। तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।